Good morning, students. How are you? I am Himanshu Soni. Today we will discuss the introduction of lines and angles. Chapter number 5. What is the line? What is the angles? Before discussing the line and angle, we will discuss the point. What is the point? A point is represented by the dot. It is represented by dot. It has no length, no width, no depth. So we can say it has no dimension. So it has no dimensions. Yani ki dimension less quantity is known as the point. Point, it represent the location. It represent the place or the location of the object. Clear? So this is all about the point. So similarly, what is the line? What is the line? A line is a straight path. It is a straight path. Just like when we stretch the thread, agar hum thread ko stretch kare to it represent a line. It is endless. Iska koi end nahi hoga. It is endless. It has length only, no depth and no width. It has no depth and no width. Clear? But don't has width and depth. Clear? So this is all about line and point. Now, what is the angle? The angle is, next one is line segment. Line segment. What is the line segment? When line has the ends, अगर line के कुछ हम limit कर दें, एक line को दोनों एंड को अगर हम डिफाइन कर दें तो कहेंगे कि इट इज ए लाइन सेगमेंट. सो ए व्हेन ए लाइन हैज बोथ एंड्स या टू एंड्स देन इट इज कॉल्ड एज लाइन सेगमेंट. जस्ट लाइक दिस इज द लाइन व्हिच हैज नो एंड. बट अगर हम इसे लिमिट करें ए और बी पर, सो ए बी बिकम्स द line segment. This AB become a line segment. Now what is the angle? When two line segments intersect or meet together, they form an angle. Just like this, एक line segment ये है, दूसरा line segment ये है, ये दो एक दूसरे को intersect कर रहे हैं, तो ये हमारा क्या होगा? Angle.
ये भी क्या है एंगल, ये भी एंगल, ये भी एंगल, और अगर दोनों एक दूसरे से मीट हो रहे हो जस्ट लाइक दिस इज ऑल्सो द एंगल. क्लियर? सो दिस इज लाइन एंड एंगल. नाउ कॉम्प्लीमेंट्री एंड सप्लीमेंट्री एंगल्स. And supplementary angles. So what is this complementary angle? Complementary angle क्या होते हैं? When sum of two angles is 90 degree. अगर दो angle का sum, किन्हीं दो angles का sum 90 degree है, then they are known as complementary angle. Similarly, supplementary angle क्या होंगे? When sum of two angles is 180 degree, अगर दो एंगल का सम 180 degree है, then it is known as supplementary angles. Clear? So ये होंगे हमारे पास complementary angle and supplementary angles. Now some different type of angles में हमारे पास आएंगे acute angle. Acute angles क्या होंगे? What are acute angles? जो एंगल लेस देन 90 डिग्री होते हैं, एंगल्स लेस देन 90 डिग्री, जो भी एंगल 90 डिग्री से छोटे होंगे वो सभी एंगल क्या होंगे? एक्यूट एंगल. और ऑब्ट्यूस एंगल क्या होंगे? जो एंगल्स 90 डिग्री से बड़े होंगे, एंगल्स विच आर ग्रेटर देन 90 डिग्री. क्लियर? दीज आर अक्यूट एंड obtuse angle. Next one is the adjacent angles. अब adjacent angles कैसे होते हैं? जब दो angle के बीच में एक vertex common हो और एक arm common हो, the angles which has a common vertex and a common arm, इसे arm बोल दीजिए, edge बोल दीजिए, side बोल दीजिए, clear? This is adjacent angles. तो ये दोनों जो angle होंगे हमारे पास ए और बी, ये दोनों आपस में क्या होंगे? एडजेसेंट एंगल्स. नेक्स्ट वन इज द लीनियर पेयर एंगल्स. पेयर एंगल्स. अब लीनियर पेयर एंगल्स कैसे होते हैं? इनका सम भी क्या होता है? 180 डिग्री. जब दो एंगल्स जिनका सम आपस में क्या हो? 180 डिग्री हो, एंड दे मस्ट बी, आपस में क्या होनी चाहिए? दे मस्ट बी एडजेसेंट. व्हेन द सम ऑफ टू एडजेसेंट एंगल्स इज 180 डिग्री, देन इट इज नोन एज लीनियर पेयर एंगल्स. हम ये भी कह सकते हैं लीनियर पेयर एंगल्स आर सप्लीमेंट्री एंगल्स. बस इनमें कंडीशन क्या है? दे आर एडजेसेंट एंगल्स, दे आर नॉट एडजेसेंट एंगल्स. दिस इज लीनियर पेयर एंगल. नाउ नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन है वर्टिकल अपोजिट एंगल. When two straight line intersect each other, जब दो straight line एक दूसरे को intersect करेंगे, तो ये जो दो angle बनेंगे, ये दोनों क्या होंगे आपस में? Vertical opposite angle. ये दोनों angle equal होंगे, और ये दोनों जो angle होंगे, ये दोनों भी क्या होंगे आपस में? Vertical opposite angles. Clear? तो ये दो straight line एक दूसरे को intersect करनी है, तो जो दो ये angle बनते हैं एक दूसरे के opposite, ये इधर
तो ये दोनों वर्टिकल अपोजिट एंगल, ये दोनों भी वर्टिकल अपोजिट एंगल, क्लियर। वर्टिकल अपोजिट एंगल्स हमेशा इक्वल होते हैं, तो अगर यदि ये 60 डिग्री का है तो ये भी 60 डिग्री होगा, अगर ये 120 डिग्री का है तो ये भी 120 डिग्री का होगा, क्लियर। सो वर्टिकल अपोजिट एंगल्स हमेशा क्या होते हैं, आपस में इक्वल होते हैं, क्लियर। नेक्स्ट वन इज द ट्रैवर्सल लाइन, ट्रांसवर्सल लाइन, नाउ व्हाट इज द ट्रांसवर्सल लाइन, व्हेन ए स्ट्रेट लाइन इंटरसेक्ट टू और मोर स्ट्रेट लाइंस एट टू डिफरेंट पॉइंट्स देन इट इज नोन एज द ट्रांसवर्सल लाइन। तो दिस इज ट्रांसवर्सल लाइन, इन दोनों लाइनों को इंटरसेक्ट कर लिया टू डिफरेंट पॉइंट्स पर, तो ये लाइन क्या होगी हमारे पास, ट्रांसवर्सल लाइन। एवरी ट्रांसवर्सल लाइन व्हेन इट इज इंटरसेक्टिंग टू और मोर लाइंस इट मेक्स सम एंगल्स, एक दो तीन चार छह सात आठ, देयर आर एट एंगल्स, सो वी आर नेम्ड हियर एंगल 1 2 3 4 5 6 7 8। अब इन एंगल्स में कुछ डिफरेंट टाइप के एंगल्स बनेंगे हमारे पास, सो दे आर, फर्स्ट वन इज इंटीरियर एंड एक्सटीरियर एंगल्स, इंटीरियर, नेक्स्ट वन इज एक्सटीरियर एंगल, देन इंटीरियर एंगल्स एक्सटीरियर एंगल्स, alternate angles, alternate में भी दोनों दो टाइप के होंगे हमारे पास, इंटीरियर alternate, alternate इंटीरियर और alternate exterior angles, नेक्स्ट होंगे इनके पास कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, नेक्स्ट को इंटीरियर एंगल्स, नाउ व्हाट आर द इंटीरियर एंगल्स, जो इन दोनों लाइनों के बीच में जितने भी एंगल आएंगे वो सारे इंटीरियर एंगल्स होंगे, तो यहां पर इंटीरियर एंगल्स कौन से हुए, 3 4 5 6, एंगल नंबर 3, एंगल नंबर 4, एंगल नंबर 5 और एंगल नंबर 6, ये सारे इंटीरियर एंगल्स हैं। देन एक्सटीरियर एंगल्स कौन से बच गए, एक्सटीरियर एंगल हो गए जो ये बाहर हैं इन दोनों लाइनों के बाहर की तरफ, तो कौन से हैं ये दोनों एंगल्स, 4 एंगल्स, 1 2 7 8, एंगल 1, एंगल 2, एंगल 7 और एंगल 8। अब अल्टरनेट एंगल्स, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल और अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हमारे पास कौन से होंगे, द एंगल्स, अल्टरनेट एंगल होते हैं जो ये दोनों ऐसे जब कभी इस तरह का जेड बने तो ये दोनों एंगल्स क्या होंगे, अल्टरनेट एंगल्स, ये दोनों एंगल भी क्या होंगे, अल्टरनेट एंगल्स। तो यहां पर 3 और 6 अल्टरनेट है, 4 और 5 है अल्टरनेट है, तो एंगल 3 इंटीरियर है सारे, तो एंगल 3 एंड एंगल 3 के साथ है एंगल 6, और एंगल 5 के साथ क्या है, एंगल 5 के साथ है एंगल 4, तो ये दोनों एंगल हमारे क्या होंगे, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। इसी तरह अल्टरनेट एक्सटीरियर में क्या होंगे, ये होंगे अल्टरनेट एक्सटीरियर 1 और 8, एंगल 1 एंड एंगल 8, और एंगल 2 और एंगल 7 क्या है, ये भी अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल है, एंगल 2 एंड एंगल, एंगल 2 एंड एंगल 7, क्लियर। नाउ कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं जो एक ही साइड में हो, जैसे 1 एंड 5, 1 एंड 5, 1 एंड 5,
एंगल फाइव और टू एंड एंगल सिक्स सिक्स और एंगल थ्री एंड एंगल सेवन और एंगल फोर एंड एंगल एट. These are corresponding angles. Next one is the co-interior angles. Co-interior जो अंदर हो और एक ही साइड में हो जैसे 3 और 5. So angle 3 and angle 5. Angle 4 and angle 6. These are known as the co-interior angles. So this is all about just introduction of line and angles. Okay?